नमस्कार दोस्तों, मैं हूं तापस और मेरे इस YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मैं आज एक Vivo Z1 Pro जो फ़ोन है उसके बारे में मैं आज अनबॉक्सिंग करूंगा और आप लोगों को ये वीडियो मैं दिखाऊंगा अभी, जो कि बहुत ही काफ़ी बेहतरीन फ़ोन है, बहुत ही खूबसूरत है, स्टाइलिश है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Vivo Z1 Pro का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। ये देख लीजिए दोस्तों, ये मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया हुआ है। तो चलिए इसे खोल लेते हैं। ये मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था। ये देख लीजिए, बहुत ही अच्छा से पैकिंग किया गया है बबल प्लास्टिक कवर के साथ। और ये PUBG का आप सिंबल देख पा रहे हैं साइड में, और ये इसका जो लोगो है Z1 Pro, काफ़ी बेहतरीन लुक भी है। चलिए इसका रैप खोलते हैं हम। ये एक्चुअली PUBG जो गेम लवर है उनके लिए बहुत ही शानदार और बेहतरीन फ़ोन है। तो इसे आप ऑर्डर कर सकते हैं। मैं तो कहूँगा कि MI से बेटर फ़ोन है। ये देख लीजिए दोस्तों, मैं इसका रैप खोल रहा हूँ और आप लोग देख पा रहे होंगे कि दोनों साइड में PUBG का सिंबल दे के लिखा हुआ है बड़े बड़े अक्षरों में। चलिए इसे मैं खोलता हूँ। ये देख लीजिए Vivo, बहुत ही अच्छा कलर है इसका, ब्लैक कलर में, सोनिक ब्लैक मैंने ऑर्डर किया था। और ये देख लीजिए दोस्तों, आपके सामने इसका जो फ़ोन है आप लोग देख पा रहे हैं कितना अच्छा से पैकिंग करके दिया गया है। ये देख लीजिए, इसका लुक जो है, कॉर्नर पे कैमरा है, देख पा रहे होंगे। और ये देख लीजिए सोनिक ब्लैक जो कलर है, ये हमारा सोनिक ब्लैक है। कलर भी एकदम काफ़ी बढ़िया और शानदार लुक है। तो स्क्रीन साइज़ भी अगर मैं बात करूँ इसके, तो बहुत ही बड़ा स्क्रीन है इसका। देख लीजिए आप, क्या है प्रोडक्ट का नाम, ठीक है, सारा डिटेल इसमें दिया गया है। जो बैटरी बैकअप है इसका काफ़ी अच्छा दिया गया है, 5000 mAh का बैटरी बैकअप है। कैमरा है आपका 32 मेगापिक्सल फ्रंट का, और रेयर है 16 मेगापिक्सल प्लस 8+2। तो आप लोग समझ ही गए होंगे कैमरा क्वालिटी भी इसका जो है बेहतरीन होने वाला है। और बैटरी की मैं अगर बात करूं तो बहुत ही बढ़िया बैटरी बैकअप दिया गया है, 5000 mAh का बैटरी बैकअप है। और इसका कीमत मात्र 15,100 समथिंग कुछ है। ये देख लीजिए, मैंने इसे ऑन करा। ये देख लीजिए ऑन हो रहा है। ऑन होने में थोड़ा टाइम लगेगा। ये देख लीजिए, फन टच OS वेलकम, ये जो सेटअप है इसे हम सेटअप कर देते हैं। नेक्स्ट कर देना है। इंग्लिश मैंने लैंग्वेज ले लिया, रीजन लेना है इंडिया, ठीक है। उसके बाद एग्री कर देना है। एग्री के बाद वहाँ पे आप स्किप कर दीजिए। वाईफाई कनेक्टिविटी ये खोज रहा है नेटवर्क के लिए। तो चलिए मैं अभी स्किप कर देता हूँ। यहाँ पे जो नीचे है इसमें भी मैंने एक्सेप्ट कर लिया। चलिए नेक्स्ट, स्किप पे क्लिक कर देता हूँ क्योंकि अभी मैंने सिम नहीं डाला है। नेक्स्ट स्किप, और ये मेरा यूज़ नाउ के लिए रेडी। ये देख लीजिए दोस्तों, आप लोगों के सामने फ़ोन है और स्क्रीन भी देख लीजिए, काफ़ी बेहतरीन लुक में दिया गया है इस फ़ोन को। और चलिए कैमरा क्वालिटी इसका देखते हैं। ये देख लीजिए इसका कैमरा क्वालिटी कितना बेहतरीन है। Vivo Z1 Pro, मैं तो कहूँगा दोस्तों आप लोग इसे आँख बंद कर इस फ़ोन को ख़रीदें। इसका बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरे साथ। 4 GB रैम है,
और 6 GB का वेरिएंट में भी है। तो आपको जो ठीक लगे आपके हिसाब से अपना ले सकते हैं। चलिए ये देख लीजिए कितना फास्ट वर्क भी है, हैंग प्रॉब्लम भी नहीं है और बहुत सारा फीचर्स एंड फंक्शन है जो कि आप लोग यूज कर सकते हैं। और सबसे ख़ास बात है कि इसका इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट जो सेंसर है दिया गया है, तो आप लोग ये अपना सेटिंग कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो चलिए दोस्तों, इसके साथ बाकी सब जो दिया गया है मैं बताऊंगा। जैसे कि चार्जर दिया गया है, फास्ट चार्जिंग जो दिया गया है, इसमें बहुत ही करीब आपका 20 से 30 मिनट में आपका फुल चार्ज हो जाएगा। और सबसे ख़ास बात यह है कि अडेप्टर के साथ डाटा केबल दिया गया है। और सबसे बहुत बड़ी ख़ास बात है कि इसके साथ ईयरफोन जो दिया गया है काफ़ी बेहतरीन और अच्छा दिया गया है, जो कि आपको MI के सेट में कभी नहीं मिलता है। तो इसलिए मैं रेकमेंड करूँगा कि वीवो का फ़ोन आप ख़रीदें, बहुत ही अच्छा फ़ोन है। ये देख लीजिए ईयरफोन, बैक कवर भी दिया गया है।